आज आए हैं हम गोल्डन रिसोर्ट में काम करने के लिए। एक एसी का प्रॉब्लम है वो देखना पड़ेगा, और एसी जो है वहाँ पे इस ऑफिस रूम में है, वो हम देखेंगे। चलो देख के आते हैं। और ये जो वोल्टस का एसी है और है रिसोर्ट। बिरो कैसेट का आउटडोर प्रॉब्लम हो चुकी है, लेकिन वोल्टस का है। ठीक है, हम लोग हैवल से आए हैं और ये है गोल्डन रिसोर्ट। प्रॉब्लम